Hello guys, welcome to my another YouTube vlog with Abdul Imran. ये देखिए मैं टाइगर मेल कैट वांट सम कर्लिंग। देखिए जैसे हाथ रख रहा हूँ मैं, कितना एंजॉय कर रहा है ये कर्लिंग करने के लिए। अब मेरा हाथ बाइट करने की कोशिश कर रहा है। देखिए मैंने हाथ ऊपर उठा लिया तो मेरे को देख रहा है, फिर वो बोल रहा है कि हाँ मेरे को करो। देखो लिक कर रहा है, मेरे फिंगर्स लिक कर रहा है ये। जैसे इसको सर पे थोड़ा मसाज करता हूँ, ये सोने की एक्टिंग कर रहा है। देखिए कैसे कैसे एक्टिंग कर रहा है। देखिए जब भी इसके पेट पे जब भी थोड़ा मसाज करेंगे ना, ये लोग बहुत ज़्यादा हैप्पी होते हैं। देखिए होप यू गाइस लाइक माय वीडियो। इफ यू लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब। बाय बाय बाय।